Assalamu alaikum, dear students. Today we are going to discuss new chapter of 8th standard, that is cell. In this chapter we are going to discuss cells, neuron, animal cells ke bare mein padhenge, plant cells ke bare mein hum padhenge, students. Bacterial cell is also a cell. Cell organisms like mitochondria, chloroplasts present in the plants. Cell ke nucleus ke bare mein hum padhenge aur lysosomes ke bare mein hum padhenge and their function, ke lysosomes ka kya function hota hai. To iske bagair jo topics rakhte hain wo hai eukaryotic cell aur prokaryotic cell aur inka difference hum padhenge aur sabse important aur plant सेल और एनिमल सेल के बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि प्लांट सेल और एनिमल सेल में भी क्या डिफरेंस है. प्लांट सेल में सेल वॉल होता है और एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होता है. इसको हम डिटेल में जानेंगे और क्या बड़ी डिफरेंस है प्लांट सेल और एनिमल सेल में. और इसी तरह से लास्ट पे हम क्रोमोसोम्स को डिस्कस करेंगे कि क्रोमोसोम्स होते क्या है, क्रोमोसोम्स का फंक्शन क्या है. और मैं आपको यहाँ पर एक बात बताऊं कि डीएनए आरएनए जो होता है, डीएनए जेनेटिक मटेरियल जिसको हम कहते हैं, वो इसी क्रोमोसोम का एक पार्ट होता है, वो इसी क्रोमोसोम में लाई करता है. तो ये आपको याद रखना है. लेट्स स्टार्ट आवर टॉपिक इंट्रोडक्टरी पार्ट, दैट इज सेल. This is the diagram of a cell. This is the diagram of neuron. It's also a cell present in the nervous system of our body. And in detail we are going to discuss structure and function of a cell. Now, this is a diagram of a cell in front of you. See, a cell has a membrane around it. This is known as the cell membrane. See, this is known as the cell membrane. It has a fluid. It has a fluid inside it. That fluid is known as cytosol or cytoplasm. A nucleus inside it. It may be in the center and it's not necessary to be in the center. And it's also not necessary that the shape of a cell must be spherical. As in the previous slide, I have shown you that a cell, it may be like this, a neuron cell. Now, see a cell here. This is Golgi apparatus here. These are the cell organelles. Endoplasmic reticulum, lysosomes, mitochondria, and these are all present inside the cell. And you will see here that this Golgi apparatus is usually attached. It is near, it's attached to the nucleus. And this endoplasmic reticulum is also. In the later, we will come to know why these are closer to the nucleus, why these are attached to the nucleus. This is the diagram of a typical cell. Dear students, cells play an important role in our lives. Cells respire, cells secrete secretions, hormones, enzymes, produce acids in our stomach and much more. Do you know the glucose obtained from food is finally utilized by cells for their survival, and they convert this glucose into the ATP, which are the energy rich molecules present in our body and present in our cells. And now we are able to define a cell. This is the definition of the cell. Dear students, it is the functional unit. Every function is because of the cells. When there are cells, there is living organism.
And structure. Structure is also because of, I have already told you that when there are cells, there is living organism. That means when there are cells, there are tissues. When there are cells, there are organs. When there are organs, there are organ system. When there is organ system, there is living organism. And this living organism, it functions because of a small, less unit present inside our body, that is cell. Now, we will try to know how a living organism is made from cells. All living organisms are made up of cells. No doubt we know that. A group of cells that have similar structure and similar function constitute a tissue. Usko hum tissue kehte hain. This is a very important point. Actually, one I would like to add one more point here, that similar structure, similar function, aur inka saath saath mein kya hota hai, origin bhi same hota hai. Cells which have same origin, jinka origin same hoga, same origin se jo cells banti hain, similar function jinka hoga, aur jinki function bhi same hogi. On that collection of, that group of cells, usko hum tissue kehte hain. Tissue is nothing but a group of cells with similar structure, function and origin. When tissues aggregate, they form an organ. And when organs together, when organs aggregate, they form an organ system. And when organ systems, they aggregate, they form an organism. Let me show this diagrammatic. Organisms are formed from cells. देखते हैं कैसे बनते हैं. देखिए, cells, cell से tissues बनते हैं, tissues से organs और organs से organ system. Organs के बारे में आपको पता है, liver is an organ, heart is an organ, digestive systems के बारे में आपको पता है, respiratory system, reproductive system, बहुत सारे systems के बारे में आपने नाम सुना है, cells के बारे में भी आपने नाम सुना है पहले से ही. तो मगर यहां पर यह है कि टिश्यू में आप थोड़ा बहुत कंफ्यूज होंगे कि टिश्यू व्हाट एक्चुअली टिश्यू इज. मैंने आपको बताया ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स, लेकिन यहां पर मैं आपको बताऊं कि ब्रॉडली टिश्यूज फोर टाइप्स के होते हैं. एक होता है कनेक्टिव टिश्यू, दूसरा होता है एपिथेलियल टिश्यू, तीसरा होता है मस्कुलर टिश्यू और नर्वस टिश्यू. अब देखिए, ये जो कनेक्टिव टिश्यू होता है, इसमें इसके एग्जांपल्स जो होते हैं ना, ब्लड और लिम्फ आते हैं इसके एग्जांपल्स. ब्लड और लिम्फ, it's a connective tissue. Connective means ki which connects, jo connect karta hai. Suppose aap dekhiye, blood wo sari body ko connect karta hai, from top to bottom, right to left, middle of the body, har jagah ye fluids present hote hain. That's why the name connective tissue. Ab inki composition khud hi dekhiye, aapki composition kya, blood ki check kijiye, wahan par plasma aapko milega, wahan par cells aapko milengi, isi ka ye bana hota hai. Aur yahan par bhi aap dekhiye ki bone marrow se jo cells hoti hai, ब्लड में जो कनेक्टिव टिश्यू, अब ब्लड से कनेक्टिव टिश्यू, वहां की जो सेल्स होती हैं वो बोन मैरो से बनती है. दैट्स व्हाई कि यहां पर नाम मैंने दिया कि सिमिलर ओरिजिन होना चाहिए इनका, दैट मस्ट हैव द सिमिलर ओरिजिन, वही एक टिश्यू बनाते हैं. ठीक है, नाउ कम टू द एपिथेलियल टिश्यू. अगर आपने स्किन को देखा होगा, हमारे जो बाहर आउटर मोस्ट लेयर जो होती है, दैट्स नोन एज द स्किन. ये जो स्किन है, आप इसी तरह से हमारे बॉडी के अंदर से भी जो स्पेस है ना, हमारे अंदर से स्टोमक है, वहां पर जो स्पेस आपको मिलेगी, ठीक है, तो वहां पर भी एक लेयर होती है, दैट्स आल्सो मेड अप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू. इसी तरह जो स्किन होता है, ये बना होता है एपिथेलियल टिश्यू का, और अंदर से भी जो स्पेस होती है, उस स्पेस को भी कवर करता है यही टिश्यू, दैट्स नोन एज द एपिथेलियल टिश्यू. तो आपने आप पता है कि एपिथेलियल टिश्यू की फंक्शंस क्या है. एपिथेलियल टिश्यू हमें प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम बैक्टीरियल इन्वेजन से. बैक्टीरिया इस एपिथेलियल टिश्यू के थ्रू इन्वेड नहीं कर सकता, ये अंदर नहीं जा सकता, जब तक कि हमारे पास ये एपिथेलियल टिश्यू है, हम सेफ है, वी आर ऑन द सेफर साइड. दैट्स व्हाई कि हमें प्रोटेक्ट करना पड़ता है सिर्फ माउथ को, और हमें नोज को प्रोटेक्ट करना पड़ता है. आजकल जो ये वबा फैली है, इसमें भी डॉक्टर्स यही कहते हैं कि मास्क लगाया करो. क्यों? क्योंकि देयर इज ओनली वन एंट्री फॉर द माइक्रोब्स टू एंटर इन आवर बॉडी, दैट्स व्हाई माउथ और नोज.
एंड द अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी आर कवर्ड बाय द एपिथेलियल टिश्यू. ये एपिथेलियल टिश्यू का काम ही होता है प्रोटेक्ट करना हमारी बॉडी को बैक्टीरियल इन्वेजन से और जो होते हैं वायरस से भी. नाउ मस्कुलर टिश्यू, द नेम इटसेल्फ सजेस्टेड कि जितने भी हमारे पास मसल्स हैं मस्कुलर टिश्यू से बने होते हैं. मसल्स वो होते हैं मस्कुलर टिश्यू वहां पे. ठीक है, इसमें ज्यादा मुझे नहीं लगता है कि आपको समझाने की जरूरत पड़ेगी. और द नर्वस सिस्टम, द लास्ट वन इज द नर्वस टिश्यू. नर्वस टिश्यू मैंने आपको पहले ही बताया था कि वो नर्वस सेल मैंने आपको दिखाई थी. नर्वस टिश्यू जो होता है कि न्यूरॉन्स का बना होता है. ये इनका काम होता है इम्पल्स, नर्व इम्पल्स ट्रांसमिट करना. ठीक है, इनका काम होता है इंफॉर्मेशन फॉरवर्ड करना. तो यही होता है, ये फोर ब्रॉड टाइप्स ऑफ टिश्यूज. यही हम फिर से देखेंगे यहां पे कि कैसे अब सेल से सिस्टम बनता है, एक ह्यूमन बींग कैसे बनता है सेल से. यहां पर देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर जो है आपकी ये सेल है यहां पे. ठीक है, सेल से क्या बना, टिश्यू बना. ठीक है, ये टिश्यू एक कनेक्टिव भी, एपिथेलियल भी, मस्कुलर भी, नर्वस भी हो सकता है. ठीक है, या सेल से ये चारों टिश्यू बन सकते हैं. ठीक है, जब ये टिश्यूज बने तो टिश्यू से क्या बनेंगे, ऑर्गन्स बनेंगे. ठीक है, एक ऑर्गन में आपको याद रखना है, एक ऑर्गन में ये सारे टिश्यूज भी हो सकते हैं. क्योंकि एक ऑर्गन में होते हैं, जरा देखिए यहां पे लंग्स की यहां पर शेप मैंने दिखाई है. लंग्स में क्या है, लंग्स में पहले ही यहां पर ये मसल्स आपको नजर आएंगी. उसके बाद क्या है, उसके बाद आपको इसमें एक कवरिंग नजर आएगी. लंग्स के ऊपर से तो कवरिंग होती ही है. ठीक है, वो एपिथेलियल टिश्यू, क्लियर. और इसमें तो आर्टरीज और वेन्स तो है ही ब्लड सप्लाई करने के लिए. ठीक है, दैट्स कनेक्टिव टिश्यू, क्लियर. एंड मुझे बताइए कि अब नर्वस अगर कुछ हो जाता है, ठीक है, अगर कुछ हो जाता है तो वहां से तो इंफॉर्मेशन लेनी है ना हमारे ब्रेन तक, कुछ प्रॉब्लम है वो है, तो वो कौन सा है, नर्वस टिश्यू वहां पर वो काम कर रहा है हमारा, क्लियर. तो ऑर्गन से क्या बनेगा, ऑर्गन सिस्टम. अब देखिए यहां पे रेस्पिरेटरी सिस्टम में ये ऑर्गन लगा हुआ है, लंग्स यहां पर लगा है, विंड पाइप यहां पर लगा है, माउथ यहां पर लगा है, नोज. ठीक है, व्हेन दीज आर, जब ये सारे एग्रीगेट हो जाते हैं तो बन गया ऑर्गन सिस्टम. जब बहुत से ऑर्गन सिस्टम्स और रेस्पिरेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, इसी तरह से रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इसी तरह से बाकी जितने भी सिस्टम्स हैं हमारी बॉडी में, जब वो मिल जाते हैं, जब वो एग्रीगेट, यानी एग्रीगेट का मतलब होता है एक साथ मिलके फंक्शन करना स्टार्ट करते हैं. ठीक है, जब वो इकट्ठे काम करना शुरू करेंगे तो वहां पर क्या बनेगा फाइनली, फिर वहां पर एक ह्यूमन बींग बनेगा. तो एक्चुअली अगर हम यहां देखें कि ह्यूमन बींग का ओरिजिन यहां से है, सेल से. अगर सेल नहीं होगी, इफ देयर इज नो सेल, यही तो मैं कह रहा था ना, देयर इज नो ह्यूमन बींग, यहां पर नहीं बनेगा फिर ह्यूमन बींग, क्लियर. तो जो भी प्रोसेस, अब देखिए यहां पर डाइजेशन, रेस्पिरेशन, कुछ भी जो हो रहा है वो तो एक्चुअली ना, अगर हम डेप्थ में जाएंगे, ब्रॉडर लेवल में जाएगी, वो एक्चुअली सेल सेल कर रहा है सब कुछ. सेल सिक्रीशंस भी, ठीक है, रेस्पिरेशन भी सेल ही, फूड भी, मतलब स्टोर जो हो रहा है सेल के अंदर से भी, अंदर सेल एटीपीज फॉर्म हो रहे हैं, बन भी रहा है और एटीपीज वहीं पे स्टोर भी हो रहे हैं. ठीक है, तो ये था फ्रॉम सेल टू ऑर्गेनिज्म. मोर अबाउट सेल्स, सेल्स के बारे में कुछ और थोड़ा बहुत हम जानने की कोशिश करेंगे. फर्स्ट सेल्स को किसने देखा था, एक साइंटिस्ट था, उसका नाम था रॉबर्ट हुक. रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले इनको देखा था, कहां देखा था इनको, 1665 में कॉर्क ऑफ ए प्लांट कॉर्क्स में इसने इसको देखा था. सेल्स एग्जिबिट वैरायटी ऑफ शेप्स एंड साइजेस, दिस वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये आपको याद होना चाहिए कि ये जो सेल होते हैं, ये कोई सेल बड़ी होती है, कोई सेल छोटी होती है. ठीक है, कुछ सेल्स ऐसी होती है ना जो हम देख सकते हैं, अपनी आंखों से देख सकते हैं, कुछ सेल्स ऐसी होती हैं नहीं हम देख सकते. सपोज बैक्टीरियल सेल, हम नहीं देख सकते बैक्टीरियल सेल, लेकिन एग जो होते हैं हमारे घर में, ठीक है, जो हम खाते हैं वो भी एक सेल ही है. सेल एक्चुअली व्हाट इज यहां पर सेल, हम क्या कहेंगे, सेल एक अ थिंग विच गिव्स बर्थ, जिससे आप यहां पर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म यहां से निकले, जो यहां से एक लिविंग ऑर्गेनिज्म वजूद में आ जाए, दैट सेल.
ठीक है, सपोज बैक्टीरिया, बैक्टीरिया क्या है, सपोज यहां पर ये मैंने बैक्टीरिया बना दिया, सपोज दो मिनट के लिए मानिए कि ये जो ये इट्स अ सिंगल सेल, सपोज बैक्टीरिया जो होते हैं, बैक्टीरिया ये एक सिंगल सेल होती है, बैक्टीरिया इज अ सिंगल सेल। तो ये भी आपको मैं यहां पर ये बता दूं, अब देखिए यहां पे नंबर ऑफ सेल्स ऑल्सो वेरी फ्रॉम ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म, ये भी आपको याद रखना है यहां पे, नंबर ऑफ सेल्स यानी किसी में ज्यादा हो सकते हैं, किसी में एक सेल हो सकते हैं, सपोज बैक्टीरिया में सिर्फ एक सेल है, ह्यूमन बींग्स में मिलियंस है, फ्रॉग में बहुत कम है, स्नेक में उससे ज्यादा है, ठीक है। तो इसी तरह से ये चलता है सिलसिला। तो सेल्स की शेप्स भी डिफरेंट हो सकती हैं, साइजेस भी डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है, कुछ सेल्स का साइज स्मॉल और कुछ सेल्स का शेप, ठीक है, जैसे मैंने पहले ही दिखाया था नर्वस सेल और वो दूसरी सेल आपने स्पेरिकल भी हो सकती है, नर्व सेल टाइप भी हो सकती है, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स। तो कुछ सेल्स हम देख सकते हैं, मैंने आपको बताया हैंस एग इज एन एग्जांपल, कुछ सिंगल सेलड ऑर्गेनिजम्स होते हैं और कुछ मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक है। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको यहां पर बताऊं कि यहां पर आपको याद रखना है कि जैसे एक सपोज बैक्टीरिया है दैट्स यूनिसेलुलर, एक ही सेल का बना होता है, और हम है मल्टी सेलुलर, ठीक है, ये सेल भी जो हमारी बॉडी फंक्शन कर रही है ना, आई मीन से कि फंक्शन का मतलब यह है कि डाइजेशन हो रही है हमारी बॉडी में, हमें फूड चाहिए, ये जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म इसको भी फूड चाहिए, यहां रेस्पिरेशन हो रही है, यहां पर भी रेस्पिरेशन हो रही है, आपको आया समझ, हम चल रहे हैं ये सेल भी मूवमेंट कर रही है, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि जो एक सेल फंक्शन कर रही है वही एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी, लेकिन फर्क है, फर्क है अदर, वो मतलब मैं कह रहा हूं बेसिक फंक्शंस जो होती हैं, मतलब रेस्पिरेशन, डाइजेशन, आपको आया समझ, यहां पर रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन की यहां पर आप देखिए, तो वहां पर भी एक जब तक ना ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन करेगा इसकी जनरेशन कैसे बढ़ेगी, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए रिप्रोडक्शन की जरूरत है ताकि इसकी जनरेशन आगे बढ़े, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, द नेक्स्ट टॉपिक वी विल डिस्कस पार्ट्स ऑफ सेल।